हेलो फ्रेंज, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल अरोके वधनी दोस्तों लोकी स्रीप स्वाद में ही लाजवाब नहीं होती है बलकि यहाँ स्कीन के लिए भी काफी फाइदे मन्द होती है लोकी में कई तरह के पोशक तत्वा पाये जाते है जो चेहरी की सुन्दरता को बढ़ाने में मदद करते है माना जाता है कि लोकी का जूस स्कीन को लंबे समय तक यंग बनाये रखता है जिसके कारण फेस की खुबसूरती बढ़ जाती है दरसर लोकी का जूस बौडी के सिस्टिम को क्लीन करता है इसके साथ यहां बढ़ती उम्रके लक्षनों को दूर करता है ताजे लोकी के जूस का सेवन करने से मुहा से दाग धबे दूर हो जाते है तो आये जानते हैं स्कीन को यंग रखने के लोकी के जूस के फाइदे वाली जूर्यों और बड़ती उम्रकी लक्षिनों को कम करता है आप लोकी को पका कर या जूस के रुप में ले सकते हैं साथी चेहरे और गर्दन पर लोकी का जूस लगाने से स्कीन ग्लो करती हैं दोस्तों लोकी के जूस में मिनरल एंटी एक्सेंट और विटैमिस पाय जात है लोकी का जूस शरीर के कई सिस्टम को साफ करता है इसके साथ यह तुचा पर जमी गंदेगी और आयूल को भी कंट्रोल में करता है इसके कारण कील मुहसे की समस्या दूर हो जाती है तुचा से जूरी समस्या से चुटकारा पाने के लिए नेमित एक लास लोकी के जूस क में दही खीरा और लोकी के बनी पेस्ट को मिला ले इसे अपने चेहरे और गर्दर पर अच्छे तरह से लगाए बीस मिनीट बात गुंगोने पानी से दोले अब किसकी इन मक्कन की तरह मुलायम हो जाएगी दोस्तों लोकी का इस्तमाल आखों की सुजन दूर करने के लिए भी किया जाता है इसमें कुलिंग इफेक्ट और पानी के मातरा पाई जाती है लोकी आखों को ठंडक और रहत पहुचाती है लोकी के पतले तुकड़े आखों के उपर रखकर 20 मिनीट तक लेटे रहे इसे आखों की सुजन दूर हो जाती है दोस्तों खुबसूरती को बढ बढ़ाख देचे लो के लोग एंग रहे विडियोता उर्भी नहीं है इसमें जाती है लोकी आखों के लेशचा सोप्स भीघटने खिए नहीं है कि अग्य को एंग धटे नहीं है लोकी इंगार सवचाती है छिसे डोकी वीएल बश्यां है रहे यह बढ़ाखों के लेशा